हेलो दोस्तों, नमस्ते, प्रणाम, राधे राधे, हर हर महादेव। आप लोग कैसे हैं? आशा करती हैं आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, अपने अपने कामों में व्यस्त होंगे। तत्पश्चात मैं माता सरस्वती वीणावादिनी के चरणों में मैं नमन करती हूँ, उन्हें प्रणाम करती हूँ। और मैं एक राष्ट्रीय गीत गाने चल रही हूँ, ताकि माँ, वैसे तो मेरी बहुत अच्छी आवाज़ नहीं है, लेकिन माँ सरस्वती से मैं यही विनती करूँगी कि यह मेरा गीत वो पूर्ण करें और मेरी मदद करें वो। और आप लोगों को यह मेरा गीत कैसे लगेगा कमेंट के माध्यम से बताइएगा। जय माँ सरस्वती। ए आवाज आई इन्हीं वादियों से, ए आवाज आई इन्हीं वादियों से, न पीछे हटो हिंद के नौजवानों, न पीछे हटो हिंद के नौजवानों। ओ देखो खड़ी माँ तुमको पुकारे, ओ देखो खड़ी माँ तुमको पुकारे, खड़ी सिसकियाँ ले रही नौजवानों, खड़ी सिसकियाँ ले रही नौजवानों। कभी जिसके आँखों में आंसू न आए, कभी जिसके आँखों में आंसू न आए, कोई जिसके दामन को छू तक न पाया, कोई जिसके दामन को छू तक न पाया, वही आज माँ मुख में आंचल लपेटे, वही आज माँ मुख में आंचल लपेटे, खड़ी सिसकियाँ ले रही नौजवानों, खड़ी सिसकियाँ ले रही नौजवानों। ये आवाज़ आई इन्हीं वादियों से, ये आवाज़ आई इन्हीं वादियों से, न पीछे हटो हिंद के नौजवानों, न पीछे हटो हिंद के नौजवानों। आप लोगों को ये राष्ट्रीय गीत अच्छा लगा होगा तो आप लोग कमेंट में ज़रूर बताइएगा अपना राय, और आगे भी शेयर कीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।